फिर फिर अल्लाह आजाब नहीं देगा फिर अल्लाह आजाब नहीं देगा क्यों ईमान भी लाए शुक्र गुजार भी हो गए मुख्तर प्रोग्राम मा य फराल्लाह बे आजाब को शकर तुम वामन तुम अल्लाह तुम्हें आजाब देकर क्या करेगा तो अल्लाह को आजाब अल्ला देने का शौक है अगर तुम ईमान वाले बन गए शुक्र करने वाले बन गए दो तकावे तो मेरे भाइयों पहली बात ईमान बनाना है क्या बनाना है ईमान बनाना है अल्लाह का यकीन अल्लाह का खौफ ये दिलों में आवे उसके लिए ईमान की दावत दो ईमान की मेहनत करो ईमान की बातें बोलो ईमान की बातें सुनो तो फिर ये, ये अंदर उतरे। अल्लाह करने वाला है और कोई करने वाला नहीं है देने वाला है कोई देने वाला नहीं है। अल्लाह मदद करने वाला है कोई मदद करने वाला नहीं है। अल्लाह तंदुरुस्ती देने वाला है कोई तंदुरुस्ती। अल्लाह की सिफत में कोई शरीक नहीं है वही करने वाला है ऊपर से फैसला होगा तो हो गया यहां तो कहते हैं ईमान की बातें बोलो ईमान की बातें सुनो और ईमान के तकाजे पर अमल करो क्या काम हो गया क्या हो गया काम हो गया मतलब तबलीग ईमान की बातें बोलो ईमान की बातें सुनो और ईमान के तकाजे पर जिंदगी को लाओ ये काम हो गया फिर अल्लाह राजी हो जाएंगे जब अल्लाह ताला राजी हो जाएगा तो दुनिया और आखिरत के हालात ठीक हो जाएंगे ये वादा है अल्लाह नाराज है तो दुनिया आखिरत के हालात बिगड़ जाएंगे તમ અલદ بن جاؤ ચાતાદ દર بن جاؤ તો દર બંધાؤ જમીનદાર بن જા અલ્લા નારાજ હે કોણ નારાજ હે હા પેલે કુ તમ બડી તાદાદ મે ભી હો ગયે તો ભી કям્યબ ન હોંગે ક્યોક અલ્લા નારાજ હે સે નુહલ અલયહિસલામ કી કૌમ બડી તાદાદ મે થી બડી તાદાદ મે થી કહેતે થે હમ બહોત હે હમારા કોણ બગાડેગા તો को उनकी बड़ी तादाद ने फायदा नहीं दिया क्योंकि अल्लाह उनसे नाराज हुआ फिर हूद सलाम के कौम आई अल्लाह ने फिर उनके हलाक होने के बाद सलाम के बाद सलाम आए उसी नस्ल में उनकी कौम ताकतवर थी बहुत उनके सीने चौड़े लंबे लंबे कद और ताकतवर हां एक पेड़ को यूं हला करके उखाड़ ले ऐसी ताकतवर मन वो मिन्ना थे हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है और उनकी उम्रें लंबी लंबी उम्र कैसी आपकी उम्र कितनी इस, उमर, इस उम्र इस उम्मत की उम्र बहुत थोड़ी साठ सत्तर खत्म उनकी उम्रें बहुत लंबी सौ सौ बरस तक जनाजा नजर नहीं आता था कोई मरता ही नहीं था और तो यहां यहां रोज जाना जाए तो उम्र लंबी होने की वजह से मकान बहुत मजबूत बनाते थे पहाड़ों को खास तरीके से तराशते थे और उसको मकान की शक्ल देते थे तन हैतु नल जीबाल था पहाड़ों को तराश तराश करके खास शक्ल से अंदर कमरे बनाते थे बुनियादी लेने की जरूरत नहीं है बुनियाद तो पहाड़ की है ही नीचे हाँ। तो अंदर कमरे पहाड़ों में कमरे बनते कितनी मजबूत इमारत पहाड़ और सपाट सीधी साफ जमीन है उस पर ऐसे घर बनाते थे जो हम बनाते दोनों काम करते थे पहाड़ों में भी बनाते थे सपाट जमीन पर भी बनाते थे क्यों उम्र लंबी है वो ताकतवर है अल्लाह ताला ने उनकी दावत के लिए हूद अली सलाम को भेजा उन्हीं में से उन्होंने उनको दावत दी दीन की अल्लाह की इबादत करो हां बातिल चीजें छोड़ो तो वो तैयार नहीं हुए बात मानने के लिए और ये कहते थे कि हमारा कोई कौन बिगाड़ सकता है हमसे ज्यादा ताकतवर है कौन क्यों बहुत ताकतवर आज और मैं आज कहते उसको तो बात मानी नहीं उन्होंने दावत भी दी वो तो कहते थे तुम पर तो किसी कोई तुम्हारे पर तो किसी मेले इलम का असर है यूं कहते थे तो उनको इसे तुम्हारी बात नहीं मानेंगे तुम्हारे तो पास कोई दलील नहीं है वगैरह तो वगैरह तो जब बात नहीं मानी है तो एक मुद्दत तक बात चलती रही मौका अल्लाह ताला समझने का सुनने का देते रहे ये अल्लाह की आदत है ये एकदम सजा नहीं देते बंदे को बल्कि मौका देते हैं सुनने का समझने का अमल करने का फिर भी अमल नहीं होता तो फिर उसके गुना की हद आ जाती है जब गुना किया जाता है, फिर पकड़ आ जाती है हां यही अल्लाह की तरतीब है कि फौरन नहीं पकड़ते अगर फौरन पकड़े तो कोई बच ही नहीं सकता क्योंकि सब गुनेगार हैं। तो फिर अल्लाह की पकड़ आई और अल्लाह की पकड़ ये आई कि उन पर अल्लाह ने तेज हवा भेजी क्योंकि वो उनके जहन में यह था कि नू असलम की कौम पानी से हलाक हुई है तो हम ऐसे गुजारा करेंगे जिंदगी का कि पानी असर ही ना करे जैसे पहाड़ों में घर बनाए पानी क्या करेगा पानी वाला नुकसान नहीं होगा हमको होगा तो उन पर क्या भेजा गया कि उन पर हवा भेजी एक हफ्ते तक रात और दिन वो आजाद की हवा थी किसकी एक हवा हमारे लिए होती है वो जिंदा रखने के लिए होती है हवा के बगैर आदमी जिंदा नहीं रहता उनकी आजाद उनकी उनकी हवा कैसी थी हजाब हां इसलिए उस हवा ने उनको पछाड़ दिया जमीन पर जैसे तूफान होता है हवा का तो आप देखो सड़कों पर दरख गिर जाते हैं बड़े बड़े दरक ऐसे उनको पछाड़ दिया हवा हवा से नाबूद हुए ताकतवानों को हवा से नाबूद किया अक्सरियतवानों को पानी से नाबूद किया ये अल्लाह की ताकत है जब नाफरमान्या होगी तो फिर कोई ताकत फायदा नहीं देगी अल्लाह ताला की कुदरत के सामने इसलिए मेरे दोस्तों ये किस्से सुनाए ये कोई हाल कितना ही ताकतवर हो कोई लेकिन अल्लाह के सामने कुछ नहीं हो अल्लाह नाराज होंगे तो हाल बिगड़ जाएगा इसलिए ये दावत दी है कि अपनी जिंदगी को अल्लाह ताला के हुक्म वाली बनाओ अंदर अल्लाह ताला का ऐसा खौफ पैदा करना कि जो अल्लाह से डरा और रहमत का ऐसा उम्मीदवार रहना कि इतात नसीब हो जाए कि आदमी किसी चीज के उम्मीदवार होता है तो उसको हासिल करता है और डर होता है तो उससे अपना को बचाता है कहते हैं अल्लाह के मामले में कि अल्लाह का डर भी हासिल करो अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार भी रहो